before starting this course on career counseling, it is extremely important to understand why you should take your career choice seriously. In this video, we will help you understand the importance of making the right career choice for yourself. So, why is your career choice so important? It is important because it determines a lot of things in your life, including number 1, quality of life. Your career choice plays a huge role in deciding where you live, how flexible your life is, and the kinds of things you are able to do in your free time. Number 2, identity. Ask any elder person about their career and they will tell you about it as a part of their identity. They'll say something like, "I am a journalist," instead of, "I report news." Notice how everybody asks you, "What do you want to be when you grow up?" and not, "What do you want to do when you grow up?" This shows that your career choice shapes your identity. Number 3, impact. Every human life touches thousands of other lives in so many different ways. If you select any 60-year-old person who is about to retire, take a time machine, find him as an infant, throw that infant into trash, and then come back to the present day, you'll find that a countless number of things around you have changed. So whatever career you choose, the world will be affected by it. Anything that determines your quality of life, your identity, and the impact that you make should be taken very seriously. And that includes your career choice also. So we hope that this short video could help you understand the importance of making the right career choice. Having done that, we will now move forward to start our career counseling course. We are pretty excited and we hope you are too. So, let's begin. See you. Hello, welcome everybody. Welcome to day 37 of ProBono's live podcast. Sabko swagat hai. The audience members, Aditya, Mr. Sen, and Saurabh. Yes, there's Saurabh. Sabko welcome. And of course, Saurabh ji, thank you so much for taking time to speak with us. Welcome to the podcast. Firstly, main introduce kar deta hun Saurabh ko. Saurabh Khandelwal is an entrepreneur in the hospitality sector. He joined Utkal Aerospace initially for his further studies to become an aircraft maintenance engineer. But after 6 months, he realized that he is not passionate enough to become an AME. And from that thought, everything changed. He researched on what suits his passion and what would showcase his communication skills. After going through the entrance exam, he got in IHM Ranjita, Bhubaneswar. And there his journey to become a hotelier began. He got fired from industry training in the second year due to some unpredictable incident and that's when he thought of becoming an entrepreneur. After pursuing hotel management, he started his own company. Today, they are selected in top 15 startups ideas in Odisha by iHub and recognized by many organizations. He also started Escom India in iHub. So firstly, Saurabh, thank you so much for taking time to speak with us. Welcome to the podcast. मैंने जो बताया उसके अलावा if you can introduce yourself in your own words and address the audience and also that unpredictable incident if you can see legally allowed नहीं है तो we understand but if you can no it's allowed so thank you so much Pro Banu and special thanks to Aditya to give me this platform to introduce myself right I am Saurabh here. So I recently, just 1 year back, I completed my hotel BSc degree in hospitality management. So everyone saw that in just 1 year, recently you have completed your graduation. How you ready to start a company? So when I was in second year, all the startups idea was in mind, and I started working on it. There is a long story why they fired me from training. So, but I'll let you know that later on, once we started, I'll add this incident that why they fired me from
इंडस्ट्रियल ट्रेड। राइट, फर्स्टली सौरभ, हम जानना चाहेंगे आपकी जर्नी कैसे रही, मतलब फ्रॉम यू नो वांटिंग टू बी अ एरोस्पेस मेंटेनेंस टेक्नीशियन इंजीनियर सॉरी, वहाँ से हॉस्पिटैलिटी नॉट इवन क्लोज, तो कुछ रिलेशन दिखता नहीं है यूजुअली, तो वो ट्रांजिशन कैसे हुआ, वो जर्नी कैसी थी आपकी यहाँ तक पहुँचने की? सो जब मैं टेंथ में था, बेसिकली व्हेन आई वाज इन माय मैट्रिकुलेशन, सो आई हैड अ ड्रीम दैट आई वांट टू जॉइन इंडियन एयरफोर्स, बट इन 12th आई सीरियसली गॉट अ वेरी बैड परसेंटेज ड्यू टू दैट, यू नो इट वाज देयर इज लाइक 0% ऑफ चांस फॉर मी टू जॉइन लाइक दिस इंडियन इंडियन लाइक इंडियन एरोनॉटिकल इंडस्ट्रीज एंड ऑल्सो I tried that there must be some alternative ways to go and join this, you know, aerospace industry. So one of my friend who was doing that aircraft maintenance engineering, he suggested me that Saurabh, if you are if you are looking to work with flights and all that, why don't you join this course? Why don't you pursue this course? So उस समय तो ऐसा सीन था कि जो जो बोलता था सब सही लगता था, राइट? एट दैट टाइम ऐसे कोई प्लेटफॉर्म नहीं थे जो करियर काउंसलिंग कर सके, सो आई जॉइन दैट। फिर जब मैं वहां गया एंड आफ्टर स्टार्टिंग, वहां काफी मोटे मोटे बुक्स थे दैट आर सीएआर एंड ऑल, तो काफी कुछ याद रखना पड़ता था, एंड आई लिटरली फाइंड माय सेल्फ दैट आई एम नॉट फिट फॉर दिस कोर्स, आई एम नॉट पैशनेट अबाउट दिस कोर्स। एंड in life, if you want to do something, you really need passion. And if you are passionate about something, believe me, go for it. You will get success, no matter how hard it is, right? So I think that I'm not passionate about this, and I was started searching that कि मैं क्या कर सकता हूँ, for what kind of course I am passionate, and for what kind of course you know suit to me. So काफी कुछ research वगैरह किया, and उस समय इंजीनियरिंग वगैरह मेडिकल ये सारी चीजें कॉमन लगती थी, और जो भी चीजें थी मेरे बस की थी क्योंकि मेरे 12th में इतने अच्छे परसेंटेज थे नहीं, एंड टू फ्रैंक आई वाज नॉट गुड इन स्टडीज, सो आई जस्ट लुक अप कि क्या कर सकता हूँ। सो फिर मुझे पता चला ऐसे होटल मैनेजमेंट करके एक कोर्स होता है, एंड दैट उसमें एक ग्लैमरियस लाइफ है, यू हैव डिड सम बिग बिग सेलिब्रिटीज, बिग पीपल, सो आई थॉट यार यही लाइन है मेरी, I need to go for that. और फिर वहीं से एक मैंने उस कॉलेज को लास्ट 6 महीने एक सेमेस्टर के बाद छोड़ दिया, then I went to जयपुर राजस्थान, और फिर मैं वहाँ IIMS में HCC कोचिंग वगैरह लेने लगा, एंड फिर वहाँ काफी कुछ पता चला होटल मैनेजमेंट के बारे में, तो और धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ता गया, एंड दैट्स हाउ आई गॉट RIHM रंजीता भुवनेश्वर। ग्रेट, ऑसम। आज का डिस्कशन, बाय द वे ऑडियंस, आपके कोई भी सवाल होंगे, कोई भी क्वेश्चन या कमेंट्स, प्लीज़ कमेंट करते रहना, वो सेगमेंट जल्दी आएगा, लेकिन लाइक आई यूजुअली डू एक कमेंट के लिए आई डोंट मेक अ ट्रांजिशन, तो जब मल्टीपल क्वेश्चंस और कमेंट्स आ जाएंगे आई बल्क देम अप और आदित्य का कोटा से निकाल के विल आंसर दैट। तो फर्स्टली ओवर टू यू मिस्टर सेन, क्योंकि आदित्य को कल पहले 2 क्वेश्चन मिला था, टुडे इट्स योर चांस टू किक द थिंग ऑफ। Thank you, Samad. Namaskar. Welcome, everyone. Welcome, Saurabh, to the Thank show. And Samad, so how many questions you're giving me? 1.5, half? For now, you have, I don't know, it's your pitch. Just play, run around with the ball as far as you want. Okay, Saurabh, it seems you changed directions twice. Yeah. When you're going out of your 12th and you wanted to get into the aeronautical fields, and you landed up getting into engineering, aeronautical maintenance engineering. Fir udhar se you took another right angle or turn and you landed up in hotel management. Now, so the two transitions were, how did it feel like? Because hotel management is a totally different, game hai as compared to you know what you actually did aeronautic maintenance engineering. So how was that transition that was there? Right, so there is a story behind that. When I was in 12th, so I lost my father, and when I lost him, so there was in mind that
I need to earn as soon as possible for me, for my family. So in aeronautical engineering course, there is future, but it take time to be an aircraft maintenance engineer. क्योंकि ऐसे ही कोई करोड़ों की planes आपने हाथ में तो दे ही देगा and without the AME signature, तभी flights take up नहीं होती. And you have to have a license as well. Yes, yes, you need to grab that license as well. तो उसके बाद एक mind में था कि ऐसा क्या कर सकते हैं कि एक shortcut way में कुछ incomes आने लगे और जो अपना passion है वो भी pursue हो जाए. जैसी लाइफस्टाइल चाहिए वो लाइफस्टाइल मिल जाए. तो कहीं कुछ ऐसा लग नहीं रहा था और मिल नहीं रहा था कि आई कैन सक्सीड. और मैं पढ़ने में भी इतना अच्छा था नहीं, फ्रेंकली आफ्टर 12th इट वाज लाइक कि अब मैं और पढ़ना नहीं चाहता. आई वाज इनटू कि मुझे प्रैक्टिकली कुछ सीखना है, तो वो चीज हमेशा से एक रहा है. तो आई वाज थिंकिंग अबाउट कि ऐसा कौन सा कोर्स है जिसमें प्रैक्टिकली कुछ सीखने भी, राइट. एंड उस समय तो होटल मैनेजमेंट ही सही लगा, सो आई टेक द डायवर्शन टुवर्ड्स होटल मैनेजमेंट. और एक इंसिडेंट था, आई वेंट टू जयपुर. जब मैं जयपुर गया था तो वहाँ पे ओबेरॉय ट्राइडेंट में हम एक दिन डिनर के लिए गए थे. सो व्हेन आई मीट अभिमन्यु लोधा, द जीएम ऑफ ओबेरॉय ट्राइडेंट दैट टाइम, राइट. सो उनकी पर्सनैलिटी, उनका वे ऑफ कम्युनिकेशन, टॉकिंग स्किल्स देख के मुझे लगा यार दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू बी, मतलब ऐसा ही कुछ बनना है और ऐसा ही कोई बनना है. तो वो फिर और स्टक कर गया माइंड में. देन आई थिंक आई वांट टू बिकम लाइक अभिमन्यु लोधा एंड आई स्टार्टेड माय जर्नी फॉर होटल मैनेजमेंट. एक्सीलेंट. नाउ होटल मैनेजमेंट इट वाज इट्स बीन वेरी पॉपुलर इन इंडिया. बहुत सारे पीपल गो इन फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ होटल मैनेजमेंट एंड यू हैव वेरी गुड इंस्टीट्यूट्स इन भुवनेश्वर एंड अदर प्लेसेस एज़ वेल. Now, can you tell us something and all the audience about hotel management? Uske kya plus points hai, kya minus points hai, and all that. Yeah, sure. So basically, हम 3 years की जो BSc degree है उसको synchronize करने वाले हैं कुछ second or कुछ minutes, right? So I have to tell that, right? Yeah. So hotel management is a course where you read and do practicals for majorly 4 of the departments. That is, one is food production, one is F&B service, one is front office, and fourth last one is housekeeping. So इतना है कि एक बंदा जिसने होटल मैनेजमेंट कर लिया उसे जॉब 110% मिल जाएगी. अब वो लाइफ में कुछ भी कर सकता है बिकॉज 3 years की डिग्री में टोटल 6 semesters होते हैं और 6 semesters में वी गो थ्रू मैनी सब्जेक्ट. इनफैक्ट इन फर्स्ट ईयर वी रीड सम बेसिक थिंग्स अबाउट व्हाट CSC student reading their first year first semester. So in first semester we also read about nutrition part. So it's a degree, and if you're really pursuing this degree with your interest, so you can become or you can do anything. You can take even diversion after BSc degree in hotel management. You can go for some other courses as well after your graduation with hotel management. And so whole 3 years was like 60% of practical and 40% of theory. And we used to write a lot of practical things, and वो काफी survey वगैरह करना पड़ता था. So hotel management seems to be it's like a very easy and practical course. But deep dive when you go and pursue this course, so you literally know that this course is not too easy like we thought of this. And as we know, hospitality industry is second army for India because you need to be very punctual in timing, and you need to be no saves, no breaks are allowed, and you need to be always fresh. You need to be look always fresh and all. So वो सारी चीजें भी काफी रहती थी. और literally 3 years में काफी लोग ब्रसअप्स हो जाते हैं. In fact, जैसे वो first year में होते हैं, third year तक way of talking, उनकी personality is totally changed in 3 years. So it was a great journey. In RIH, I learned a lot of things out there. Excellent. Because in hotel management, ek cheez to sahi hai ki you're always dealing with people. Yeah. And the people are different varieties, different mentalities, different background. So, ye training diya jata hai aapko ki how do you deal with people? And if you can touch on that. यस. सो एज जैसे मैंने पहले बताया कि टोटली हमारे होटल मैनेजमेंट में 4 departments होते हैं. तो आपको एक डिपार्टमेंट चूज करना पड़ता है बेसिकली IT के बाद.
जब हम फर्स्ट ईयर में थे तभी से एक माइंडसेट होता है कि नो आई वांट टू बी बिकम अ शेफ और आई वांट टू बी नो बिकम अ एग्जीक्यूटिव हाउसकीपर फ्रंट ऑफिस. तो वी चूज इन वेरी अर्लियर स्टेज. सो जो फ्रंट ऑफिस वाला पार्ट होता है उसमें जो बच्चे बहुत ज्यादा फोकस होते हैं, वैसे तो हमें चारों डिपार्टमेंट्स के बारे में पढ़ना पड़ता है, वी डू प्रैक्टिकल्स फॉर फोर ऑफ द डिपार्टमेंट, बट फ्रंट ऑफिस वाला पार्ट इज मेजरली वेयर यू डील विद पीपल, राइट? On that part, in front of a subject, we do read about how to communicate with people and gesture learning, more of things are there. So, yeah, those are trainings we have in that. In fact, good colleges do that. Have you, in your training, when you were doing dealing with customers, clients, have to handle customers jo ekdam difficult customer, people who shout and scream, that's something that you guys face. I know that. Yeah, so a lot of time I faced that. Basically jab training ke liye hum chahte hain to jitni badi properties hoti hai wahan opportunity utni kam milti hai. Like I was with Albright Ride and Udep, it's a very popular property. So wahan pe to Albright ka traditions bahut alag hota hai, so they don't give chance to trainees to come in front of their guests, but in night duties generally we face those situation. So aisa kabhi hua hai, like matlab uske baad to kafi times hua hi hai ki aise guest mil hi jate hain kyunki raat mein they were drunk and they start shouting, they start demanding some things which is totally not available in property. So those things were very common with us, and it was like interesting to deal with those. You always got some new idea and some new kind of concept to divert their mind and what they are demanding and what you are giving. So that was happened. So what you did was you learned how to think on your feet and come up with a solution. Yeah. So I want to share an incident. I was in a night duty and there is a guest. I'm not going to take the name, right? But guest was very special for our Trident, and night he was totally drunk. It was like 2 a.m. and I was in duty for housekeeping department. I was cleaning the bar area and he was there only. He was drinking more and more alcohol. So suddenly he called me and he told me, "Jao anda ka ek tray leke aao." So it was demand, As a trainee, I am not able to solve this demand. So I went to my supervisor and informed him that, sir, that guest is demanding for that. Guest was very much popular in our property because it was very usual for us to face him, right? So I informed my supervisor that, sir, that guest was demanding for a tray of eggs, right? So he told me, "Tu wahan gaya hai kyun? Tujhe mana kiya tha na, wo jahan rahega wahan jaane mat." सर आपको क्लीन बार, राइट? सो वहां तो जाना ही था, बार नहीं क्लीन करता तो फिर आप मुझे सुना देते. सो उन्होंने बोला, नहीं अब तू गया, अब तू समझ, मैं नहीं जानता, तू तो मना किया था, तू पंगा कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया. सो अब मतलब पूरी बात मेरे पे आ गई थी एंड आई नीड टू बी हैंडल दैट एनी हाउ. सो फिर मुझे जाना पड़ा वापस से गेस्ट के पास. मैं जाके बोला, सर सॉरी बट अभी मैं किचन में गया था एंड आई हैड लुक्स, देयर इज नो एग ट्रे. तो उन्होंने बोला कि नो एग ट्रे, व्हाट? फिर उन्होंने स्लैंग्स दे यूज, राइट? एंड ही टोल्ड मी कॉल द मैनेजर हु इज द सुपरवाइजर एंड ऑल. सो आई टोल्ड हिम, सर इफ यू वांट आई विल गिव यू अ ट्रे ऑफ एग एंड इफ यू कैन गो टू योर रूम एंड आई विल डेफिनेटली कम विद अ ट्रे ऑफ एग इन योर रूम. सो ही वाज लाइक, नो आई वांट ट्रे ऑफ एग्स हियर ऑन इन बार. सो सर here it's not possible for me to bring this to for you, but if you want it, sir, I have an idea, why don't you apply that one? So he told me, so what's that, how can I get a tray of egg? So I told, sir, why don't you go to your room and call room service boy to bring a tray of egg, definitely they will. So he was like, that's true. So you are, sir, I'm just cleaning bars, so I'm not authorized person to bring anything for you.
right? But room service wise, they will definitely bring this for you. So he's like very happy. Okay, I'm going to my room. So वो खुश भी हो गया. Yeah, he was happy also, and I got the area vacant to clean as well. Oh, lovely. Yeah, there's a quick question. There's a quick question by Pushkar Das. Could you share the profession of that celebrity? He was a businessman, and a big businessman. I'm not author, you know, but I'm not going to take his name. You cannot take the name. It's fine. But he's very famous as well. You know, I think many people know him. He's a great businessman. Okay. I guess not taking the name just adds to the fun. No, you can't. I understand the legalities. I understand the legalities. Something privacy problem either. Yeah. Right. Now I want to ask you a question, Saurav. It's very and then I'll hand over to someone. Question is, if you had the benefit of someone to, because you started by saying, you know, when you were in school and getting into college, you did not have any platform where you could get career counseling. So how would career counseling would have changed your life, you think? So at that time, I don't had a platform to check or to counsel myself that for which course or for which degree I'm passionate about, right? But I think after 12, everyone need to be go for a career counseling. So I wasted my 2 years approx just to find for which course I'm passionate about. So if these things are in your mind when you are in 12 or you are in 11, so this would help someone to go with the flow and pursue the thing as they want. Like I always want to be join Indian Air Force, but I can't because in 12th I had a very low grade percentage, right? So if I have idea about that for going for Indian Air Force NDA and all, so I need good percentage. So definitely main usi tarike se padhai bhi karta aur apni taiyari bhi karta. So I think career counseling plays a very vital role in someone's future. If you don't want to waste your time with the degree you don't want to pursue, right? In fact, I see lot of students, they are pursuing the degree and they're not fit for that. In fact, they are doing the job, they are not fit for that. They are fit for something else, and if they really go for that, they will perform a very well. They can perform something extraordinary, but they don't follow that. That is the reason why we need career counseling or counselor to guide us to choose the right course for our future. Yeah, so I think that's fantastic. So that is a good note for Samant to pick it up. Right. Firstly, मुझे आपके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करना है, बट वी गेट टू दैट बिकॉज क्योंकि ये पेज ऑब्वियसली द कंपनी प्रोबोनो हैज़ टू डू विद करियर काउंसलिंग, तो वील कंटिन्यू ऑन द नोट ऑफ करियर काउंसलिंग. होटल मैनेजमेंट में कैन यू एक्सप्लेन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ करियर्स? लाइक यू सेड देयर आर फोर डिस्टिंक्ट डिपार्टमेंट्स, आई थिंक वाज इट थ्री और फोर. So, kitne sare job profiles ho sakte hai? Can you explain for our students? Yes. So, ek mindset hai logo ka ki agar hotel management kar rahe hai, so you are going to become a chef, right? But that is not true. Hotel management karne se aap chef nahi bante. So, there basically, as I told earlier, yahan pe char departments hote hain hotel. That is front office, F&B service, and that is production, and last one is housekeeping, right? So basically, in front office, you learn how to deal with guests, and you are always a front part of hotel, right? The receptionist and the basically the managers, the sales persons, they all are from front office department. And while we talk about housekeeping, again, it sounds like very cheap housekeeping. So, मुझे सफाई करना पड़ेगा and all. So, वो again, this is the truth कि आपको सफाई करना पड़ेगा. हाँ, किसी भी एक अच्छे जॉब प्रोफाइल के लिए यू नीड टू लर्न द लोअर थिंग्स. अगर आपको नीचे का सब पता होगा तभी आप ऊपर हैंडल कर पाओगे, राइट? सो इन हाउस कीपिंग वेरी अर्लियर स्टेज यू नीड टू डील विद दोस क्लीनिंग वाला थिंग्स एंड ऑल, राइट? बट वंस यू कंप्लीटेड योर 2 years ऑफ एक्सपीरियंस विद दिस
So you become a housekeeping executive, and again there is a good package for housekeeping executives. In fact, in big hospitals, big malls, there are housekeeping executives who take care of entire properties, maintenance, cleanings, and hygiene, right? And if we talk about F&B service, so again, F&B service is the department where you deal with the restaurant part, right? Service part, room service, restaurant, banquets, those things. So when you are passionate about F&B, so you can become a restaurant manager, you can become a F&B manager, you can become wine specialist, you can become food specialist, you can become a nutritionist, and there are a lot of scopes as well. And when you go with food production department, so that is the department where you become a chef. So to be a chef, it needs a minimum 5 years of experience, because chefs, they know very deep about the dishes. They are actually creative, and I want to share a experience of me. I was for a OJT, on-job training with a local hotel name as Mayfair, and they are very popular in Odisha. So there was an event for 200 pax, right? And the corporate chef was Nizar. So what exactly happened? दाल बनी थी, वो दाल जल गई, एंड वो पार्टी बहुत 200 लोगों की जो थी पार्टी, वो भी होटल इंडस्ट्रीज के ही थे 200 लोग. तो वो पार्टी स्टार्ट होने वाली थी, इट वाज वेरी टफ टाइम, क्योंकि बुफे स्टार्ट होने वाला था, तो यू नीड टू बी पुट दाल ओवर देयर. सो निशार सेफ ने बस 2 मिनट लिया, एंड आई डोंट नो व्हाट ही एक्चुअली डिड विद दाल, बट उन्होंने उस दाल को इतना टेस्टी बना दिया, एंड दाल वॉज द फर्स्ट डिश जो बुफे में सबसे पहले खत्म. So that is how a chef is skilled, and they are passionate about it, right? So a BSc degree ke baad you can go for MSc in hotel management, and you can go for mall managers, you can go for hospital manager, you can go for aviation, and there are it's like a degree, so you can pursue MSc degree. So there are a lot of courses you can go for after hotel management. Great, fantastic. Excuse me. You are the founder of Track Sales for You. Yeah. Right. So, आपके organization के बारे में बताइए. What inspired you, and how do you guys work, and what do you guys do? And most importantly, on a regular day, how does on a regular average work day, how does your day look like? कैसा structure होता है? What do you do from morning to evening? So, Track Sales for You, when I was in second year after my industrial training, they fired me in last month of industrial training. So, industrial training ke baad kuch 4 months ka, 4 months ka gap hota hai, because industrial training is literally too hard for a hotel management student, kyunki aapko lagbhag 22 ghante tak bhi kaam karna padta hai jab aapka next day off ho to. And regularly 16 hours की shift तो definitely होती है. So 4 months, 5 months का gap था मेरे पास. So what I actually did, I learned a lot of things with Oberoi's when I was in training. So I think why not to apply these things, for some kind of work or some kind of earning during this 5 months of vacations. So what I did, I start consulting budget class hotels and restaurants. So during that time, I found that in industry there are big players like Oyo, Tivo, Fab Hotels, but something is missing from the market, that is service. Even though budget class hotel have everything, Honor invest a lot of money to build hotel, but period come when they are not able to run the property, and they hand over the property to they franchise the property to someone to run the property for them, right? And in fact they lost their brand. Jab koi hotel ya restaurant koi build up karta hai, to they give the lot of time to think a name for their hotels, but ek aisa crucial period aata hai ki wo name ki koi value nahi rehti, and they franchise it to someone, to wo naam bhi kahin na kahin gayab ho jata hai. So ये सारी कुछ problems थी, और सबसे बड़ी problem इस industry में थी कि there is 90% of vacancies are still there in hospitality sector,
while we talk about the employment and all, but आज भी इस इंडस्ट्री में 90% वैकेंसीज हैं. स्टाफ स्टेबिलिटी नहीं थी, बजट होटल्स में तो बिल्कुल भी नहीं थी. सो आई थॉट कि यार ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, बिकॉज क्लाइंट जो गेस्ट जा रहे हैं होटल में, दे नीड सर्विसेज. Means they clients are ready to pay 200. In fact, they are ready to pay, according to your services. So I thought, कि अगर हम services को ही upgrade करें budget hotels के, तो clients भी regular होंगे, वो भी satisfied होंगे. Why we go to Taj and Opera and give 300 for a cup of coffee? That same taste is available on roadside. We only go for services and the luxurious thing they provide, how they treat us, right? They treat us like you are the king. You are the king, you are the god for them. But in budget hotel, that things are missing. So that was in my mind. And these 5 months when I start consulting different hotels and restaurants, so I come across with some of the owners who are like, ki, abhi chala lo is property ko. So I literally start with one property during that vacation. And 23 to 26 days, the whole scenario in that property was totally changed. That property has 26 rooms in Jharsuguda, nearby railway station. It was like 200 meters far away from the Jharsuguda railway station. And from 26 rooms, generally unki occupancy 6 or 7 rooms ki rehti thi. But once I started working with that property, we have मिनिमम एवरेज ऑक्युपेंसी को ले आया था 16 to 17. ओनर वाज रियली इंप्रेस्ड एंड ही वाज लाइक कि सौरभ व्हाई डोंट यू रन दिस प्रॉपर्टी. सो आई स्टार्टेड विद दैट प्रॉपर्टी नेम इज होटल ललित हेरिटेज. एंड वहीं से फिर जब वहां पे इतना कुछ होने लगा तो आई गॉट कॉल्स फ्रॉम डिफरेंट होटल इन झारसुगड़ा दैट सौरभ व्हाई डोंट यू कम एंड जॉइन अस, वी विल गिव यू पैकेज ऑफ 30,000, वी विल गिव यू पैकेज ऑफ 20,000, बिकम द जनरल मैनेजर ओवर हियर, come and run our property. So now, as a baniya, that time it stuck in my mind ki agar ye log itna paisa de rahe hain, matlab there is something in this business plan, right? So I write up all those things. So us samay kuch startup industry ke bare mein itna idea nahi tha, and fir wapas se college bhi join karna tha, but ye property pe already le chuka tha, to isko bhi run karna tha. So I informed one of my friend to come and help me out with this. So he came up with me and we both started this company, Track Sales for You. And बस ऐसे ही like चलता गया and when we हमने 5 महीनों में total 3 properties के लिए काम किया. एक को हम बिल्कुल पूरी तरीके से acquire कर चुके थे और 2 के लिए consulting किया. और in 5 months we make around 2 lakh rupees. That was again surprise. और फिर हम कॉलेज चले गए, बट हमने यहाँ पे एक मैनेजर रख दिया था. कॉलेज में जाने के बाद अगेन वो एक होता है ना कि एक बार आप पैसा कमाना सीख जाओ तो आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता, राइट? तो वैसे ही कुछ हो गया था. एंड जब मैं भुवनेश्वर गया तो कॉलेज के साथ साथ मुझे उस प्रॉपर्टी को भी देखना पड़ता था और एक कहीं ना कहीं रहती थी कि यार आई नीड टू डू समथिंग. और हमेशा से एक बचपन से रहा है कि आई ऑलवेज वॉन्ट टू डू समथिंग फॉर सोसाइटी. So, इस यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म मुझे दिखा जहाँ से मैं सोसाइटी के लिए भी कुछ कर सकता था. बट लाइक जो बजट क्लास होटल्स के एम्प्लॉयज होते हैं उनका भी लाइक दे डोंट हैव एनी फ्यूचर. एक एम्प्लॉय अगर एक वेटर है वो 10 साल तक उसी सेम सैलरी पे काम करता रहता है या फिर 1000 रुपीज पर ईयर उसको हाइक मिल जाता है, बट वॉट अबाउट हिज स्किल, ही इज लर्निंग एवरी ईयर. तो वो हर साल उसे एक्सपीरियंस भी मिल रहा है बट अगेन वो सेम पोजिशन पे काम. तो ये सारी चीजों को मैंने लिखा और इन सबको एक पॉइंट पे लाके एक बिजनेस मॉडल रेडी किया. एंड लास्ट सेमेस्टर से पहले आई रजिस्टर्ड माय कंपनी एज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी. एंड आफ्टर सेमेस्टर वी स्टार्टेड फुल टाइम, बट समहाउ इमरान ड्रॉप्ड अप बिकॉज उसको आउट ऑफ इंडिया जॉब करना था. सो he left me and again private limited company ek single person se chal nahi sakti thi. So again it was very tough situation for me to find a co-founder. And but there is an app known as Upgrad, that is by Startup India. So wahan pe kuch ek do log mile and they were literally interested in my plan.
they come up, they join me. We again, we started with a new phase after my BSc degree. And उनके साथ भी कुछ जमा नहीं, because they are not from वो hospitality industry से थे नहीं, तो उनके साथ भी कुछ जमा नहीं. Again after 2 months of business, they left me. और फिर ओडिशा में वो फनी वाला things and all आ गया, तो फनी again हमें बहुत ज्यादा loss हुआ था फनी में, because उसी समय हमने start किया था company को. But एक कहीं ना कहीं होप थी और एक गोल सेट था कि नो यार, नाउ आई हैव टू डू इट. क्योंकि जब मैं कॉलेज में था तो वो होता है ना कि फिर आपके बैचमेट्स भी आपको पिंच करना चालू कर देते हैं, और सीईओ क्या हुआ, कंपनी क्या हुई. सो वो सारी चीजें कहीं ना थी, मतलब वो मुझे फोर्स कर रही थी कि सौरभ यू नीड टू डू इट नो मैटर हाउ हार्ड इट इज. फिर एक पार्टनर मिला जो मेरा काफी पुराना फ्रेंड था, हिज नेम इज मिथुन महक, वो पिक्सार दुबई के साथ काम कर रहा था. एंड उसने बोला कि ठीक है, आई विल सपोर्ट यू. अगेन वो प्योर टेक पार्ट से था, तो ही वाज वर्किंग विद सम लाइक पिक्सार दुबई इन दिस आईटी काइंड ऑफ थिंग, राइट. सो अगेन वो एक अलग डेरिवेशन से था, और मैं हॉस्पिटलिटी सेक्टर से, तो फिर भी एक बहुत अच्छा कॉप अप रहा, और आज तक वो मेरा पार्टनर है. Now we are running with 8 full time, like 8 properties we are totally acquired, running by as a management partner. We are consulting more than 20 properties in Odisha, different cities, and we are working with more than 220 staffs. So in just 9 months, we achieve all these things. Great, bahut hi inspiring story tha. And the last part of my question, कि आपका average day, average work day कैसा होता है from morning to evening? So हम होते probably office में ही हैं, but office में रहने के बावजूद भी like एक work schedule पूरे hotels की तरह ही होता है. तो generally I get up early in morning about 5-6 AM, और वो मैं उठता नहीं, phones आना चालू हो जाते हैं तो वो उठा देते हैं, right? तो वहां से कॉल्स वगैरह 8-9 बजे तक ऐसे कॉल्स ही कॉल्स चलता है. फिर जनरली आई चेक मेल एट 9:30 to 11, मैं लैपटॉप के साथ ही बैठा रहता हूँ, एंड अगेन कॉल्स तो चलते ही रहते हैं साइड में. तो 11 आई टुक पार्ट एंड गो आउट टू माय ऑफिस. ऑफिस पहुंचने के बाद हम बेसिकली मेरा काम है मेरी कंपनी में कि सारे प्रॉपर न्यू क्लाइंट एक्विजिशन पे मैं बहुत ज्यादा फोकस रहता हूँ, और जो थोड़ा बहुत एम्प्लॉई के साथ कोऑर्डिनेशन करना या प्रॉपर्टीज के हल्के फुल्के मैनेजमेंट को देख लेना. बाकी अभी ऑफिस में हमारी टीम है 6-7 लोगों की, तो काम काफी सारा डिवाइड हो गया है अभी. लाइक फिर वही 12-25 से आई यूज्ड टू विजिट 2-3 प्रॉपर्टीज इन अ डे. आई यूज्ड टू मीट विद लाइक 5-6 पीपल, 2-3 रेस्टोरेंट और होटल ओनर every day. Evening mein wapas se office, and we have our head office in Bhubaneswar, but I stay in Bhubaneswar like 10 to 5 days in a month, aur baki din pure main Odisha mein idhar udhar ghumta hi rehta hu just to acquire properties. Great, thank you so much. Right, Anita ji ka question tha, but I guess Mr. Sen wrap that up with his final question regarding career counseling and the importance it plays in a person's life. So Aditya, over to you. Finally. Thank you so much, Samant, and thank you so much, Mr. Sen, and thank you so much, Saurabh. Hum jante ek dusre ko kafi time se. Yeah. Aur, hum jis jahan par mile the, wahan par humne kuch aur hi baat kari thi aur kuch aur hi mazay masti kiye the. So, इसका कंप्लीटली अलग साइड ऑफ पर्सनालिटी आई नो, एंड टुडे आई एम गेटिंग टू लर्न अ लॉट फ्रॉम हिम. सो बहुत इंस्पायरिंग स्टोरी आपकी सौरभ, एंड आई थिंक बहुत अच्छी अच्छी चीज हमने कवर की कि करियर काउंसलिंग की क्या जरूरत है, होटल मैनेजमेंट में क्या क्या करियर ऑप्शंस होते हैं, हाउ यू अचीव्ड, एंड सबसे बढ़िया खुशी वाली बात है कि वी हैव यू टू रिप्रेजेंट द हॉस्पिटैलिटी सेक्टर, बिकॉज आई थिंक आपसे बढ़िया बंदा हो नहीं सकता था, बिकॉज you are actually sourcing staff and running properties around Odisha, so you know every like profile, every job profile literally in hotel management. So matlab hamari kismat hai ki hame aap jaisa ek guest mila jo hame ye sab cheeze bata pa raha hai. Saurabh, puchna chahunga ki itne young age mein aapne do bahut bade calamities dekh liye hai, funny
और एंड आई थिंक उससे पहले भी देखा होगा बट व्हाइल वर्किंग इन बिजनेस आई एम टॉकिंग अबाउट कि एक तो फनी देख लिया और एक ये कोविड 19 बहुत छोटे से कार्यकाल में अपने बिजनेस के दौरान आपने दो बड़े ह्यूमैनिटी को झटके देखे हैं. इस टाइम पे बिजनेस को क्या घाटे होते हैं और कैसे हम उससे टैकल करें, चाहे हमारा बिजनेस हो चाहे हमारी खुद की नौकरी हो, हम कैसे टैकल करें ऐसी चीजों को? सो अगेन ऐसे जो सडन सिचुएशंस आते हैं लाइफ में तो इसे डील करने का मेरे हिसाब से दो तरीका होता है. एक तो आप अपने आप को सिचुएशन के साथ एडॉप्ट कर लो, अपने बिजनेस मॉडल को अपग्रेड कर लो, और अगेन एक दूसरा होता है कि पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे की तैयारी करो. तो फनी के टाइम पे ऐसा था कि अगेन होटल्स रेस्टोरेंट इनफैक्ट पूरी भुवनेश्वर सिटी बंद थी, हर तरफ पूरा डिस्ट्रॉय हो रखा था सिटी. तो हमने उस टाइम क्या किया, हमारे पास तब कोई क्लाइंट भी नहीं थे और फनी के बाद ही हमने उसी ड्यूरिंग पीरियड में हमने 6 क्लाइंट का एक्विजिशन किया था. तो उस समय हमने क्या किया था, एक ऑफर पुट अप किया था कि वी आर प्रोवाइडिंग फ्री कंसल्टिंग टू होटल सेलेक्शन, बिकॉज वो एक बहुत अच्छा टाइम था क्योंकि ऑलरेडी सॉरी लोगों की जो रेस्टोरेंट्स का आउटर पार्ट था वो सारी चीजें टूट चुकी थी कहीं ना कहीं, तो रिनोवेट कर रहे थे सब लोग. और रिनोवेशन के टाइम पे हम ध्यान रखते हैं कि हमसे जो पुरानी गलतियां हुई है या फिर जो चीजें हमें वर्क फ्लो में प्रॉब्लम दे रही थी उन चीजों को कैसे रेक्टिफाई करके लाया जाए, राइट. तो सेम चीज था, फनी के टाइम में हमने फ्री कंसल्टिंग चालू किया और 5-6 प्रॉपर्टीज को हमने कंसल्टिंग किया, उनमें से 3 को हमने एक्वायर कर लिया था एज अ मैनेजमेंट पार्टनर उस टाइम. और इस टाइम भी हम ऐसा ही कुछ कर रहे हैं. सो वट वी आर एग्जैक्टली डूइंग नाउ कि हम फ्री कंसल्टिंग तो दे ही रहे, साथ में वी आर वर्किंग इटली, बिकॉज उस समय तो मैं अकेला था और मिथुन था, इतनी बड़ी कोई टीम नहीं थी, राइट. तो उस समय जो भी करना था खुद को डिसीजन लेना था, खुद करना था, वन मैन आर्मी टाइप. लेकिन अभी एक टीम है जो साथ में काम कर रही है, तो वो नॉलेज तो रहा नहीं कि हाउ टू हैंडल योर टीम, यू नो हाउ टू हैंडल योर स्टाफ, बट व्हेन इट्स कम टू हैंडल स्टाफ एंड टीम, दैट्स अ वेरी डिफरेंट टास्क, राइट. क्योंकि टीम की माइंडसेट, टीम की मेंटेलिटी और ये आपके लिए सब कुछ होता है, ये आपके लिए वर्क फोर्स होता है. अगर आपकी टीम आपसे खुश है तो आपका बिजनेस चला, और अगर आपकी टीम ही खराब है और आप सही लोगों के साथ काम नहीं करें तो आपको भी आगे जा सकते, राइट. तो अभी हम इंटरनली काम कर रहे हैं अपने आप के इंटरनल मैनेजमेंट को कैसे और ज्यादा सुधार सके, क्योंकि अगेन एक होप है और एक पॉजिटिव थिंकिंग है कि ये जो टाइम है ये एक तरीके से सारे बिजनेस को रीसेट करने का. आप जो गलती पहले कर रहे थे अपने बिजनेस मॉडल के साथ, हम भी काफी गलती कर रहे थे क्योंकि हम बिल्कुल नए थे मार्केट में, राइट. और इस टाइप जिससे भी सर्विसेज हम दे रहे हैं ऐसी कोई कंपनी थी नहीं जो एक फुल पेड सर्विसेज अभी भी दे रही हो, ऐसी कंपनीज हैं बट आउट ऑफ इंडिया है, राइट. तो हम इंटरनली अपने मैनेजमेंट के लिए काम कर रहे हैं कि और क्लाइंट्स को कैसे और ज्यादा बेनिफिट्स दे सकते हैं, हमारा वर्क फ्लो कैसा होना चाहिए, हमें एक प्रॉपर्टी एक्विजिशंस का क्या what are the process to acquire a property, what are the process to appoint a staff in a property. So we are working for our internal management. Right. And that's a really inspiring answer also, because ऐसे वक्त में और हमने भी ये पॉडकास्ट इसीलिए शुरू किया था कि आप जैसे गेस्ट आके हमें होप दे सके, बिकॉज ये जो टाइम है प्रैक्टिकली स्पीकिंग ये टाइम ऑब्वियसली थोड़ा वरिंग टाइम है क्योंकि इकोनॉमी ऐसा लग रहा रुक ही गया है ना बहुत मतलब पैसे का फ्लो ऐसा मेंटेन नहीं हो रखा है, तो इसीलिए मतलब बहुत जरूरी है कि हम इस टाइम पे अपना ऑप्टिमिज्म बनाए रखें जैसा कि आपने कहा, और आगे बढ़े और अपने आप को रीसेट करें, सबसे बड़ी बात है. बिकॉज मिस्टर सेन के साथ भी हमारा पॉडकास्ट हुआ था थोड़ा कुछ दिन पहले, तो उन्होंने ये चीज बोली थी कि मतलब अभी इसके बाद लाइफ 2.0 आएगा, तो उसमें अपने आप को एकदम एक नए रूप में हमें प्रेजेंट करना पड़ेगा, इंसानियत को भी और हमें अपने बिजनेस को या अपने ऑर्गेनाइजेशन को भी. तो सौरभ इसमें एक चीज पूछना चाहूंगा कि होटल मैनेजमेंट या हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में सबसे बेस्ट चीज क्या, लाइक व्हाट इज द बेस्ट थिंग अबाउट द जॉब और द लाइक यू आर एन एंटरप्रेन्योर, व्हाट इज द बेस्ट पार्ट अबाउट दिस होल सेक्टर, कि अगर मैं इस सेक्टर को ज्वाइन करूं तो क्या स्पेशलिटी है इसकी? I'm going to use a line जो मैं अपने स्टाफ को रेगुलरली बोलता हूँ, क्योंकि हम बहुत लोअर स्किल्ड और यू कैन से लाइक लोअर बेस्ड एम्प्लॉइज के साथ डील करते हैं. तो यू नो समटाइम्स लोअर बेस्ड जो एम्प्लॉइज होते हैं उनका माइंड सेट एक अलग तरीके का होता है,
they are not working for money, they are working for relation to build with them, right? So काफी टाइम ऐसा होता है कि सर वो गेस्ट ऐसा बोला, ये मैनेजर ऐसा बोला, मैं काम नहीं करूंगा, मैं चले जाऊंगा. एंड एवरी पीपल इन होटल इंडस्ट्री इज इम्पोर्टेंट फॉर यू, इवन अ स्वीपर एज वेल, राइट? जो खाली अगर कोई पोछा भी मारता है तो अगेन वो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है होटल इंडस्ट्रीज में. तो आई ऑलवेज यूज टू से दैट किसी आप पैसा कमाने के लिए कर रहे हो, दैट्स फाइन. बट एवर यू थिंक कि आप एक रेस्टोरेंट में काम कर रहे हो, वहां जो आ रहा है गेस्ट खाने के लिए, राइट? तो आप एक भूखे आदमी को खाना खिला रहे हो. सो थिंक ऑन दैट परस्पेक्टिव, कितना महान काम कर रहे हो. पैसा तो सब करते हैं, पैसा कमाने का तो काफी तरीका हो सकता है. तो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री काफी टाइम्स ऐसा मेरे साथ भी हुआ है, यू विल फाइंड द गेस्ट हु आर टोटली डिप्रेस्ड. You will find the guests who are totally, in a jolly mode, or you will find the guests who are in celebration mode. So in hospitality industry, you become part of all of them, right? जो depression में है, आपको उसको भी serve करना है, उससे भी बात करना है. जो birthday celebration कर रहा है, आपको उनके साथ celebrate भी करना है. और कई बार तो ऐसा situation आता है कि एक table पे आप birthday celebration कर रहे हो और दूसरे table पे आप जाके depression वाले. तो ये industry काफी इंटरेस्टिंग है. लाइक आपका डेली शेड्यूल सेम नहीं हो सकता कभी भी, क्योंकि आप डेली अलग अलग तरीके से लोगों से मिलने वाले हो. तो जहां आप लोगों से मिलने वाले हो तो आप डेली कुछ नई नई चीजें सीखने वाले. तो ये पार्ट काफी इंटरेस्टिंग है हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में काम करने के लिए. और एक हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री इनफेक्ट होटल मैनेजमेंट का है, उसको सब कुछ आता है. बिकॉज वी लर्न हाउ टू क्लीन टॉयलेट एज वेल एंड वी लर्न हाउ टू कुक पिज्जा एज वेल, राइट? So we are like 360 degree guy who can do anything and everything. So again, ये भी काफी interesting है this industry. There are two amazingly beautiful things you said which I would really want to put a pin on. एक कि कोई भी काम छोटा नहीं होता है, बहुत सही बात है. हम कभी कभी भूल जाते हैं, अगर कोई मेरे रूम में या मेरे होटल में झाड़ू भी लगा रहा है, वो होटल साफ है उसकी वजह से, कल को वो झाड़ू लगाना बंद कर देगा, मैं उस होटल में घुस भी नहीं पाऊंगा. बहुत जरूरी है हम सबके लिए समझना कि हम सबको रिस्पेक्ट से ट्रीट करें, हर किसी के काम की इज्जत करें, किसी को लोअर या अपर ना माने. और ये आई थिंक आपने जो बताया उससे हमें काफी कुछ सीखने को मिल रहा है, बिकॉज ये बहुत सच्चाई बात है. और कभी कभी हम भूल जाते हैं कि हमें कैसे अपने सारे टीममेट्स को बहुत रिस्पेक्ट से ट्रीट करना चाहिए. आई थिंक दैट्स हाउ यू हैव बिल्ट बीन एबल टू बिल्ड अ फैमिली ऑफ 200 एंड आई एम प्रीटी श्योर इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स 1000 लाख तक की फैमिली आप बिल्ड कर लोगे जो आपका इतना पॉजिटिव एटीट्यूड है उसके थ्रू. सेकेंडली वन मोर ब्यूटीफुल थिंग दैट आई रियली लाइक व्हिच यू सेड इज कि होटल इंडस्ट्री में आप लोगों के सुख दुख का हिस्सा बन जाते हो. तो कोई सेलिब्रेट कर रहा है, आप उसके सुख का और खुशी का हिस्सा हो. कोई दुखी है, किसी का प्रपोजल रिजेक्ट हो गया, होटल में जनरली मैंने देखा फिल्मों में लोग प्रपोज करते हैं, तो किसी का प्रपोजल रिजेक्ट हो गया तब उसके दुख का भी हिस्सा हो. तो हाँ, ये बहुत एक ब्यूटीफुल चीज है और आई थिंक हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री का यही फन है. सर, अब लास्ट क्वेश्चन. एक और पॉइंट ऐड करना चाहूंगा, मतलब इस इंडस्ट्री में कैसा है, यू नीड टू ऑलवेज पुट स्माइल ऑन योर फेस. आपके लाइफ में कुछ भी चल रहा हो उससे फर्क नहीं पड़ता, बट जब आप ड्यूटी में हो और आप रेडी हो गेस्ट को सर्व करने के लिए, सो यू नीड टू पुट स्माइल ऑन योर फेस. सो यू नो व्हेन वी आर गोइंग एंड डाइनिंग इन अ रेस्टोरेंट एंड ऑल, सो वी नेवर नो कि आज उस वेटर का दिन कैसा रहा होगा, बिकॉज मे बी बिहाइंड द सीन्स उसे मैनेजर ने डाटा होगा. एंड दीस थिंग्स आर वेरी कॉमन बिहाइंड द सेंस. उसकी फैमिली में कुछ प्रॉब्लम होगा, वो घर जाना चाहता होगा छुट्टी में, बट अगेन दे आर सर्विंग यू. सो आई ऑलवेज अप्रिशिएट दिस पीपल एंड दे आर डेडिकेटली डूइंग देयर वर्क. हम सबके साथ ऐसा होता है इन डेली लाइफ, व्हेन वी गो वी डाइन इन अ रेस्टोरेंट, वी गो वी यूज सर्विसेज ऑफ अ होटल, एंड यू नेवर नो लाइक कि जो सामने पर्सन है वो आपको सर्व कर रहा है, वो इतनी हैप्पीली आपको सर्व कर रहा है, बट उसके लाइफ में क्या चल रहा है. दैट इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. और ये हमें इस चीज की भी याद दिलाता है कि किसी वेटर को डांटने से पहले या किसी वेटर को, आजकल होटल में बहुत पॉपुलर एक फ्रेज बन गया मैनेजर को बुलाओ, तो मैनेजर को बुलाने से पहले ये भी हमें एक बार देख लेना चाहिए. एंड दिस आई कैन ऑल्सो लाइक यू नो हमने बचपन से हमने भी देखा है, बिकॉज माई फादर इज ऑल्सो फ्रॉम द हॉस्पिटैलिटी और होटल इंडस्ट्री. सो मतलब हमने भी यही सीखा है कि ऑब्वियसली हाउ टू रिस्पेक्ट, मतलब ये रिस्पेक्ट आई थिंक होटल इंडस्ट्री में बहुत प्रीवेलेंट है, और ये आई थिंक हम सारी इंडस्ट्रीज को इस चीज से सीखना चाहिए.
कि कैसे किसी की सिचुएशन की किसी के गलतियों को थोड़ा एक्सेप्ट कर सके, क्योंकि गलतियां हर किसी से होती है, और कैसे हम लोगों की रिस्पेक्ट कर सके चाहे वो किसी भी जॉब प्रोफाइल में क्यों ना हो। सौरभ, लास्ट सवाल मेरी तरफ से ये रहेगा, एंड इट हैज बीन एन अमेजिंग पॉडकास्ट। मैं शुरू में तो 50 मिनट सुना और बहुत अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने बीच में इंटरप्ट भी नहीं किया। व्हाट विल बी योर एडवाइस फॉर स्टूडेंट्स, यंग स्टूडेंट्स, 9वीं से 12वीं के जो है, या फिर जो कॉलेज में है, जो देख रहे हैं इस पॉडकास्ट को या जो देखेंगे, व्हाट्स योर एडवाइस फॉर देम? सो माय एडवाइस इज, नो, आई वेस्टेड माय 2 इयर्स, इनफैक्ट आई एम नॉट वेस्टेड, लाइक उस 2 साल भी मैंने कहीं ना कहीं कुछ सीखा, बट हाँ, अगर 2 साल पहले मैं इसी सेम चीज की तैयारी कर रहा होता और मेरा एक माइंडसेट पहले से होता कि यू नो आई एम पैशनेट अबाउट हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री, मुझे इस इंडस्ट्री में जाना चाहिए, मैं यहाँ कुछ कर सकता हूँ, तो शायद मेरा जो फ्लो था यहाँ तक की जर्नी का वो और ज्यादा अच्छा होता और शायद और कुछ अच्छी चीजें हो गई होती, राइट? काफी अच्छे कॉलेजेस में भी एडमिशन मिल सकता था, तो काफी चांसेस थे कि एक डायवर्सन आ जाता, राइट? तो कहीं ना कहीं हमें, माय एडवाइस इज, व्हेन यू आर इन 10th क्लास 10, सो थिंक अबाउट योर, स्टार्ट थिंकिंग अबाउट योर फ्यूचर, टू टॉक टू योर पेरेंट्स, इफ यू वांट, यू आर पैशनेट टू बिकम अ डॉक्टर, टॉक टू अ डॉक्टर हाउ लाइफस्टाइल इज, यू नो, एंड जानो कि जॉब प्रोफाइल्स क्या होती है। कई बार लोग एक IAS ऑफिसर बना, यू नो, अब काफी क्रेज, मतलब बीच में काफी ट्रेंड चल रहा था, आई वांट टू बिकम अ कलेक्टर, बट पीपल आर लिटरली डोंट नो हाउ, व्हाट अ कलेक्टर डू, हाउ प्रेजेंट ही है, यू नो, इन देयर माइंड, राइट? बट लोगों को कलेक्टर बनना होता है। सो आई ऑलवेज सजेस्ट कि जब आप 11th में हो, 10th में हो, सो यू हैव सफिशिएंट टाइम, और अभी तो एजुकेशन सिस्टम्स भी इतने चेंज हो गए हैं कि स्टूडेंट्स को काफी फैसिलिटीज मिल रही है, तो पर्स्यू फॉर योर पैशन, व्हाट यू एक्चुअली वांट टू डू इन योर लाइफ, और इफ यू रियली वांट टू डू समथिंग इन योर लाइफ एंड यू आर रियली पैशनेट अबाउट इट, सो नो मैटर हाउ लॉन्ग प्रोसेस इट इज और हाउ हार्ड प्रोसेस इट इज, बट डेफिनेटली वन डे यू विल गेट व्हाट यू वांट इन योर लाइफ, राइट? सो माय सजेशन इज, गो फॉर पैशन, सर्च योर पैशन, यूज प्लेटफॉर्म लाइक प्रोबोनो for, you know, for career counseling. So you will find, एक सही time पे सही रास्ता मिल जाए तो सफर अलग होता है, तो ऐसा ही कुछ है, और सही रास्ते के लिए एक सही गुरु की जरूरत होती है, एक सही प्लेटफॉर्म की जरूरत होती है, so I suggest pro बनो कि एक, you know, सही time पे सही चीजों को चूज कर लो, और जिस चीज में आप रियली पैशनेट हो, जिस चीज को लेके आप आगे जाना चाहते हो, उसी पे काम, डोंट डाइवर्ट योरसेल्फ, लोगों की मत सुनो, अपने दिल की सुनो, क्योंकि हर कोई बनता है यार, लाइक मतलब हर किसी का दिन आता है, और दूसरों की बात सुन के और दूसरों का ये करके आपको कभी कुछ नहीं मिलने वाला, सो व्हाट यू नीड टू थिंक अबाउट योर फ्यूचर, थिंक अबाउट योर पेरेंट्स, एंड काफी टाइम मेरे लाइफ में तो ऐसा हुआ है कि जब चीजें मेरे पास रही है तो मुझे उनकी वैल्यूज का पता नहीं रहा है, राइट? एंड जब वो चले गई है तो आज मैं रियलाइज करता हूँ यार कि वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट थी लाइफ में, वो फेस बहुत इंपॉर्टेंट था लाइफ में, तो एंजॉय एवरी सिंगल मोमेंट ऑफ योर लाइफ, वर्क फॉर योर फ्यूचर, पर्स्यू फॉर योर पैशन, दैट इज व्हाट आई वांट, राइट? ग्रेट। आई थिंक अनीता जी का एक और क्वेश्चन जो आया था, आई थिंक वो भी आंसर हो चुका है। आज अनीता जी के कोई भी क्वेश्चन आ रहे हैं वो ऑलरेडी आदित्य और मिस्टर सेन पूछ ही रहे हैं। आई थिंक एक, आई थिंक इस नोट पे मैं एंड करना चाहता हूँ। यू नो, आपके वन थिंग दैट यू सेट एक्चुअली मेरे दिमाग में रह गया, मैंने पूछना भूल गया, बट आई गेस एक अच्छा एंडिंग क्रिएट हो सकता है। तो व्हेन यू सेट यू आर ऑफर्ड लाइक 30,000 टू बी द मैनेजर एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पे हैंडल करने के लिए, तो आप खुश तो थे, लेकिन यू सेट आपने एक बिगर पिक्चर देखा, एक विजन देखा, जहाँ पे यू नो जब लोग इतने पैसा ऑफर कर रहे हैं, मतलब इसका मार्केट है। एक नॉर्मल आदमी क्या सोचता होगा कि भाई अच्छा पैसा आ रहा है, चलो काम ले लेते हैं, लेकिन यू सॉ द बिगर पिक्चर कि इसके पीछे बड़ा एंटरप्राइज दिख रहा है मुझे, एक बड़ा बिजनेस प्लान दिख रहा है, इसको स्केल आउट कर सकते हैं अक्रॉस एन एंटायर स्टेट, इवन ऑल ओवर इंडिया में भी। तो वुड यू वॉन्ट टू टॉक अबाउट लिटिल बिट अबाउट द बिगर पिक्चर कि वॉट डिफरेंशिएट्स बिटवीन एन एंटरप्रेन्योर एंड रेगुलर डे जॉब पर्सन, एज इन कि वो विजन के बारे में इफ यू कुड स्पीक मोर अबाउट।
As Aditya said, you know, everyone, you know, every job profile is important for us for our daily life, right? We need a sweeper as well, and we need an entrepreneur as well. And now I come to your question. So I want to relate it with the passion. I am passionate enough to solve some bigger problem. मतलब मुझे पैसा नहीं कमाना था. I never dreamed about money. मुझे पैसा कमाना नहीं था. मुझे जो कमाना था वो था ये 200 employees और शायद एक दिन ये 2 लाख employees. I want to build a company which have higher number of employees. No matter you know in how much profit the company it is or in how much loss we are, I want to make a company which have more than 2 lakhs employees. And इस इंडस्ट्री की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम जो मैं पहले बताया था कि यू नो इन बजट क्लास होटल वी लिटरली डोंट टेक केयर अबाउट द स्किल सेट और एक्सपीरियंस. आज बजट क्लास होटल्स में जो वेटर हैं, जो मैनेजर्स हैं, दे आर वर्किंग फॉर लाइक 8 years, 10 years, बट स्टिल उनकी सैलरी में कुछ इंक्रीमेंट नहीं है. और अगर ऑनर्स होते हैं तो हार्डली दे इंक्रीज देयर 1,000-2,000 rupees पर ईयर. सो वो उसके स्किल के हिसाब से इंक्रीमेंट नहीं है और वो अगेन डेली वही काम कर रहा है. अगर वो वेटर है तो वो सर्विस ही कर रहा है, बट नाउ ही हैज एक्सपीरियंस एंड ही डिजर्व टू बी अ मैनेजर, बट उसे वो प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा. सो आई ऑलवेज वांट टू बी क्रिएट दिस काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म फॉर नो फॉर एवरीवन हु इज वर्किंग इन दिस बजट क्लास और इन दिस पर्टिकुलर सेक्टर. आई थिंक यू गॉट आंसर राइट. या डेफिनेटली. थैंक यू सो मच सौरभ फॉर टेकिंग टाइम टू टॉक विद अस. एंड आई होप क्वेश्चन आए थे, लेकिन अनिता जी के जो भी क्वेश्चन आए थे दे वर ऑलरेडी आज भी आदित्य एंड मिस्टर सेन. सो एंड टफ लक टुडे अनिता जी. बट फर्स्टली आदित्य, मिस्टर सेन एंड ऑल द ऑडियंस मेम्बर्स, थैंक यू फॉर योर क्वेश्चन, कॉमेंट्स एंड इनसाइट्स. एंड ऑफकोर्स सौरभ, थैंक यू सो मच. मैं एक आपके एक कोटेशन से एंड करना चाहता हूँ. सो एज सौरभ सेज इट, इफ यू डू वॉट यूर फिट फॉर यू विल बी एक्स्ट्रॉर्डिनरी, इफ नॉट you are just wasting time. Right. So with that being said, guys, thank you so much for attending. Stay indoors, stay safe, wash your hands. We'll see you tomorrow same time 6 PM with another guest. Like and follow our page and turn on post notifications to get notified when we do go live. Take care now, bye bye.